Hello everyone, welcome back to Rubik's Cube tutorial. In this, we are at the last step of Rubik's Cube solving. So here what we have completed it, जो हमने complete किया है वो है पूरा white surface हमारा bottom में complete है, yellow surface top में complete है और ये पैटर्न्स बने हुए हमारे सारे साइड में और रेड सरफेस तो पूरा बन ही गया है लास्ट स्टेप में। ये पैटर्न है, ये स्टेप 7 में हमारे बने थे। अब हमारा सीक्वेंस जाएगा, इसमें भी हमें कोई लॉजिक नहीं अप्लाई करना है, एक सीक्वेंस फॉलो करना है बस, जब तक हमारे सारे साइड्स कंप्लीट नहीं हो जाते। तो व्हाट वी हैव टू डू इज़, हमारे पास ऑलरेडी एक साइड है जो कंप्लीट है, तो हम उसको बैक में रखेंगे पीछे। येलो हमारा टॉप में ही होगा और वाइट बॉटम में। अभी ये जो ऑरेंज डोमिनेंट फेस है, इसमें हमें ये स्क्वायर जो है ये नीला दिख रहा है, तो ब्लू कलर इज डोमिनेंट एट द राइट साइड, सो वी कैन डायरेक्टली फॉलो द सीक्वेंस एज इट इज़। अदरवाइज अगर यहाँ पे ऐसा लेफ्ट साइड वाला कलर होता, लाइक इफ इट इज़ ग्रीन हियर, तो हम उसको फ्रंट फॉरवर्ड ट्वाइस के जगह फ्रंट बैक ट्वाइस करते और फिर सीक्वेंस फॉलो करते। सो अभी तो हमारे पास ऑलरेडी ऐसा कुछ सिचुएशन है कि हमें ये ब्लू को राइट में ही मूव करना है। सो कम ऑन, लेट्स फॉलो द सीक्वेंस। फ्रंट फॉरवर्ड ट्वाइस, टॉप बैक, लेफ्ट बैक, राइट बैक, फ्रंट फॉरवर्ड ट्वाइस, left forward, right forward, top back and front forward twice. And here we go. We can see that all the sides of Rubik's Cube are solved, and this is the happiness. Can we see it? Yes. We started with a very simple step 1 and here we are at step 8. हमने स्टेप 8 तक पूरा रूबिक्स क्यूब सॉल्व कर दिया है। तो जैसे जैसे हम फॉलो करेंगे इंस्ट्रक्शन स्टेप 1 से लेके स्टेप 8 तक, तो वी आर एबल टू सॉल्व रूबिक्स क्यूब ईजीली। और प्रैक्टिस जैसे हमारा बढ़ेगा वैसे हमारा सॉल्विंग का टाइम भी कम होते जाएगा। सो ऑल द वेरी बेस्ट टू ऑल ऑफ यू and keep solving Rubik's Cube. दिमाग के लिए अच्छा खुराक है। Thank you so much for watching these videos. Take care. Tata. Bye bye.